बिल्ली के कानों की मूवमेंट उसके मूड पर डिपेंड करती है। बिल्ली बोल नहीं सकती, लेकिन वह इन इशारों से सब कुछ बता देती है। जब बिल्ली के कान सीधे और आगे की तरफ होते हैं तो इसका मतलब है कि बिल्ली शांत है और आपको ऑब्जर्व कर रही है। यह वह पल होता है जब बिल्ली खुद को सेफ महसूस करती है और आपके करीब रहना चाहती है। लेकिन अगर बिल्ली के कान हल्के से एक तरफ मुड़े हों तो समझ लीजिए कि वह अलर्ट है। वह आसपास की आवाजों को समझने की कोशिश कर रही होती है और सिचुएशन को जज कर रही होती है, यानी वह अलर्ट मोड में होती है। जब बिल्ली के कान बार बार तेजी से हिलने लगें तो यह एक वार्निंग होती है। इसका मतलब है कि बिल्ली किसी चीज से इरिटेट हो रही है। जब बिल्ली के कान पूरी तरह पीछे चिपक जाएं तो यह गुस्से या डर की निशानी हो सकती है। उस समय बिल्ली खुद को अनसेफ महसूस कर रही होती है और डिफेंस मोड में होती है। उस पर